Hello and welcome to Daily of Facebook Live. I'm joined by Anjana Om Kashyap, editor Aaj Tak, and we are going to talk about whether politics is a last resort of a washed up or almost in a second innings kind of a Bollywood actor and actress. What is going on in Bollywood? Whether acting is taking a backseat and making political statements is really becoming the pastime of almost everyone. I will start the opening question, Anjana, is of course the latest fiasco. Ravina Tandon, posting a sari, and she just sort of commented that whether now she will be trolled as a Sanghi or a Hindu or a communal person just because she was sporting a sari, and a sari is the most common Indian dress among women. So what do you think? Was it in good taste, or what is your opinion about it? I think you've started this entire conversation with some preconceived notions, mm-hmm. which happens with most of us. What is interesting is that you're calling her a botched up actress or a washed up actress? I'm calling her an actress for the moment. Yeah. So then you're coming. Mm-hmm. Then you're coming. Then we're mm-hmm. talking. Mm-hmm. See, she has a right, and because in this context, it's very interesting to talk about Fatima Sheikh, mm-hmm. because she wore a certain kind of dress which was, I don't even think it was actually a bikini, but whatever it was, she was trolled for that. So here on the other side, you have a Ravina Tandon who is actually trying and to catch eyeballs. You can say that when she's saying all that. But this happens on social media. So Ravina Tandon has a certain image because she stood up on a lot of time on issues like Pak actors coming to India. So she has taken a stand, and that is why she's always trolled as a Sanghi or a Bhakt. So she said, before they go heavy on me, why not, give them a little bait here or something like that. So I don't know if it's good taste or bad taste. And we saw a lot of journalists just jump into their timelines saying things about her, that she's looking for attention. But I think it's just okay. I mean, everybody is tweeting with a certain intention. They want more retweets. Why shouldn't she be given that this thing? I think that she's just done a tweet which is masaledar, and she knew it's going to get her attention. Beyond that, I don't want to judge her. So also, the very fact that she mentioned the word Hindu or Sanghi in a tweet, Bollywood actors or a lot of other people, even singers, are actually politicizing their statements a lot. I mean, this is a far cry from how it used to be for the longest. Even till the 90s, nobody really talked about even what we're talking all this now you want national, anti-national, secular, pseudo-secular, pseudo-national, and these are all terms that's coming into the highlight every day. What with Gaurakshak's beef, that's the triple talak beef, Gaurakshak's, that's what's filling the newsrooms. Or मतलब हम हमेशा बस यही बातें कर रहे होते हैं हम कि गाय की रक्षा के बारे में क्या बातें कर रहे हैं या बीफ के बारे में क्या बातें कर रहे हैं या ट्रिपल तलाक तो बड़ा कम्यूनल हो चुका है सब कुछ आप बड़े सांप्रदायिक चश्मे से हर चीज़ को देख रहे हैं समझ रहे हैं आंक रहे हैं और इसीलिए शायद ऐसा हो रहा है तो उसको भी पता है कि उसको हिंदू संघी बोलेंगे मतलब वैसे वो तो वो सारी बड़ी वो ट्रेडिशनल सारी है भी नहीं मतलब आपने वो फोटो देखी है हाँ तो काफ़ी ब्लिंगी है तो वो पता नहीं उसमें से कौन सी हिंदू नारी झलक रही है मुझे भी नहीं पता बट वो पूरा जो कॉन्वर्सेशन जो पूरी बातचीत है वो आजकल ट्विटर पे ऐसी हो गई है ना आप सोशल मीडिया पे क्या लिखते हैं आप यही सब लिखते रहते हैं आधे टाइम तो आप तिरंगे पे बहस कर रहे होते हैं राष्ट्रगान पर बहस कर रहे होते हैं या फिर गाय को लेकर छिड़ी हुई है बहस तो आप उसमें उलझे हुए हैं वो एक अलग सेगमेंट पूरा बन गया है इस देश में जहाँ पर सोशल जो हमारा कॉन्वर्सेशन है जो हमारी बातचीत है वो इसी इर्द गिर्द है आप किसी के घर आजकल जाइए आपकी बातचीत यहीं से शुरू होती है मतलब ऐसी भयावह स्थिति बन चुकी है कि आपको अब आपकी प्राथमिकताएं पूरी तरह से भ्रमित हो गई हैं एक देश के रूप में आप समझ ही नहीं पा रहे हैं कि आपकी प्राथमिकता क्या होनी चाहिए जब 5 किसान गोली से मरते हैं तब ये देश जागता है कि अच्छा किसान भी है ठीक है चलो आज किसान पे दो घंटे बहस कर लेते हैं ये शर्मनाक परिस्थिति है दरअसल हमारी तमाम प्राथमिकताएं इतनी भ्रमित हो गई हैं कि हमें लगता है कि राष्ट्रगान तिरंगा और कोई भी मुद्दा आप उठाइए सरहद पर सिपाही लड़ रहा है ये हो रहा है देश में सरहद पर सिपाही लड़ रहा है ये हो रहा है देश में चुप हो जाइए सरहद पर सिपाही लड़ रहा है एक मजाक बन चुका है ये देश तो इसीलिए हमारा पूरा जो कॉन्वर्सेशन है ना वो इसी के इर्द गिर्द आजकल घूमता है कि अगर आप साड़ी पहन लिए तो आप हिंदू नारी बन के घूम रहे हैं और अगर आपने स्कर्ट छोटी पहन ली मतलब
आप एक एक्ट्रेस को इसलिए ट्रोल करेंगे कि ये कपड़ा उसने कैसे पहन लिया, तो आप दरअसल आपका नज़रिया झलक रहा है, उससे ज़्यादा क्या बोला जाए। उनकी उनके उनके स्तर तक गिर के उनकी भाषा में समझाना बोलना फिर खुद को इनजस्टिस है, आपकी खुद की शिक्षा के साथ अन्याय होगा। इसीलिए मुझे लगता है वहाँ तक जाने की ज़रूरत नहीं है, बट थोड़ा सा उठना पड़ेगा, नहीं तो बहुत हम एक ऐसे चक्रव्यूह में फंस रहे हैं कि हमें खुद नहीं समझ में आ रहा कि हम क्या कर रहे हैं। हमें बड़ा गर्व हो रहा है, मतलब आप लोगों से बात कीजिए और उनको लगता है कि मतलब सेना को हमने ग्लोरीफाई कर दिया, तो आज बड़ा हमने बड़ा काम कर लिया और आज तो ऐसी नींद सोएंगे कि आज तो मेरा भारत महान हो गया। मतलब देयर इज दिस वेरी मतलब एक भ्रमित, जिसको मैं बार बार बोल रही हूँ ना, आपका सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग ना बड़ा भ्रमित होता जा रहा है, वो बड़ा ख़तरनाक है। मतलब आप असल काम से भाग के अगर सोच रहे हैं, आज सेना की जय कर दी, आज तो तिरंगे को सलाम कर दिया, इस देश को उससे बहुत ज़्यादा की ज़रूरत है, तो उसमें मुझे लगता है थोड़ा सा वो फंसी। पर ठीक है, ट्विटर विटर पे तो लोग लिखते ही इसीलिए हैं, लिखते हैं कि कितने रीट्वीट्स मिले। अरे मैडम, आज तो आपकी वो फ़ोटो बड़ी वायरल हुई मैम, और आपका वो वीडियो आपने तो कमाल ही कर दिया। सो उसमें तो फंस रहे हैं आधे लोग, जो उस प्लेटफॉर्म की सीरियसनेस को नहीं समझ रहे हैं, फंस रहे हैं। बट आई थिंक वी इवॉल्व देयर, वी आर न्यू देयर ऑन दैट प्लेटफॉर्म। एंड तब अब एक ट्रम्प भाई साहब भी हैं, तो वो भी जो मन में आता है लिखते हैं। तो आई थिंक सोशल मीडिया पर किसी को एक ट्वीट पर और दो ट्वीट पर जज करना Also, you know, it's very interesting that you mentioned this, because it's not just limited to social media, because it's mainstream media is actually picking up the trends from social media, and sort of they are sort of, you know, they are in a symbiotic relationship with each other, and they are both vitiating the conversation exactly the way you mentioned, that, you know, everything is seen from binary of national, anti-national, secular or pseudo-secular, or, you know, the whole army, you know, if you are pro-army, then, you know, you are a good Indian, otherwise, you know, you might as well go off to... I'll just tell you, मेरे को अभी जब आप बोल रही थी तो स्ट्राइक करा कि हमने शुरू में अंग्रेजी में बात की, फिर मैंने बीच में हिंदी में बोला, अब आप इंग्लिश में बोल रही हैं, तो आपको इसके लिए जज किया जाएगा। हम ऐसी परिस्थिति में इस देश में आ गए हैं कि आपको जज किया जाएगा कि इसको हिंदी नहीं आती क्या, ये हिंदी क्यों नहीं बोल रही है, या ये इंग्लिश ये ऐसे क्यों बोल रही है। तो ये दिस इज़ व्हाट माय ओनली प्रॉब्लम विथ द वे थिंग्स आर गोइंग इज़, कि हम पूरा जो बहुत जजमेंटल हो रहे हैं, और हम अपनी प्रायोरिटीज़ को भयानक तरीके से मिक्सअप कर रहे हैं। हम समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या कंसर्न्स होना चाहिए इस देश में। आई एम नॉट सेइंग दैट वी हैव टू मतलब रन डाउन द गवर्नमेंट, कि आप गवर्नमेंट को जो उसके उस मतलब ये इसका अर्थ नहीं है कि आप मोदी सरकार पे, वैसे भी लोग हैं जो बिल्कुल दीवार की दूसरी तरफ खड़े हैं पत्थर लेके, हम मोदी सरकार ये मोदी सरकार वो, बट बियॉन्ड दैट एटलीस्ट मतलब कुछ सैनिटी तो रहे ना हमारी बहस में, कुछ हम समझें तो कि हम किस चीज़ पे बात कर रहे हैं, उसका मूल्य क्या है, वो कहाँ से निकलता है। कुछ भी आप बोल दें कि राष्ट्रभाषा ही है, ये है वो है, पर आप परिस्थिति देखें कि चारों तरफ क्या डायलॉग चल रहा है। तो ये सब कंसर्न्स को समझना बहुत इस देश के लिए इस वक्त ज़रूरी है। तो मतलब ऐसी छोटी चीज़ों पर भी हम जज करने लगते हैं कि यार ये अंग्रेज़ी क्यों बोल रही है, इसको हिंदी नहीं आती क्या, ये क्या, ये देश का अपमान कर रही है, ये भाषा का अपमान कर रही है। वी आर गोइंग टू दैट इनसेन लेवल। आप आज गोवा से खबर आ रही है कि वहाँ पे सनातन संस्था ने कॉन्क्लेव रखा है, वहाँ एक साध्वी जी कह रही हैं कि हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, वो संविधान से भी ऊपर है। तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि ऐसे कॉन्क्लेव्स में मतलब आप ऐसी बात करके और बड़े आराम से निकल जा रहे हैं। मतलब ये अगर धीरे धीरे ये आग इस तरह से बढ़ती रही, तो इस देश का सामना एक ऐसी परिस्थिति से होगा कि वो मतलब वापस रास्ते पर आना बहुत टाइम लेगा। मैंने आपका सवाल रोक दिया बीच में। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, सवाल तो रोकने के लिए होता है, आंसर्स के लिए। जस्ट वन, यू नो, बिफोर वी रैप अप, आई सॉर्ट, यू नो, आई एम सॉर्ट ऑफ इंटरेस्टेड इन द फैक्ट दैट यू, यू नो, इवन यू मेंशनड इट, दैट वी व्हाइल वी जज द अदर पर्सन टू, यू नो, टू क्विकली, वी आर ऑल्सो सम, यू नो, पीपल who have already have a platform or already famous because of their acting or whatever, people who carry the burden of fame with them, shouldn't they be a little more responsible? For example, you know, even the members of parliament among our Bollywood fraternity, for example, Paresh Rawal, you know, Anupam Kher's wife is an MP, and quite a few others have actually displayed, you know, this exactly this, you know, tendency to judge
people very quickly, and you know, on social media they have often issued comments which have of course been, you know, sort of dissected, you know, by both the liberal media. I mean, all kinds of, you know, media is so divided as of now. Media is also equally divided as the country. So I would just want to know that, you know, do you think the responsibility of those who are in the limelight and who happen to have one foot in Bollywood and the other foot in politics, and that too active politics, should they be a little more cautious in issuing statements, even tweets? Because tweets are, after all, public statements. They are in the public domain, and it's easy for a troll to say whatever that person wants to say, an anonymous troll. But an elected representative, you know, in the parliament, is he or she, or, you know, equally, should that person be equally callous or equally irresponsible with the public statements? मेरे हिसाब से ये बड़ा ही रिलेटिव है कि किसको ज़्यादा जिम्मेदार होना चाहिए और ज़िम्मेदारी क्या है और क्या सही है क्या गलत है. हम फिर उसको अपने चश्मे से देखते हैं, क्योंकि हम जब ये सोचें कि रवीना टंडन जानबूझ के ऐसा इसलिए कर रही हैं क्योंकि वो प्रीएम्प्ट कर रही हैं कि उनको कुछ लोग ट्रोल करेंगे, तो मुझे लगता है कि उसमें कोई दिक्कत नहीं है अगर वो ऐसा लिख रही हैं तो. बट परेश रावल भी एक ख़ास सोच रखते हैं और वही सोच है जो उनको आज देश की संसद में पहुंचा रही है, तो वो अपनी बात रखेंगे. आई थिंक दिस इज़ अगेन अ वेरी रिलेटिव थिंग, मतलब इसमें भी जजमेंट आ जाता है कई बार, तो मुझे लगता है इवॉल्व करेंगे सब. इस प्लेटफॉर्म पे अभी इवॉल्व करने का बहुत स्कोप है, सब इवॉल्व करेंगे और अपने अपने तरीके से वो चीज़ों को लिखेंगे ही लिखेंगे. तो मतलब धूम धड़ाम अखाड़ा है ट्विटर, अखाड़ा है ट्विटर, मतलब आई एम श्योर. या इवन आई हैव लर्नड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. देयर वर थिंग्स दैट वर वेरी नॉर्मल टू मी बिफोर, बट व्हाट यू आर सेइंग इज इट्स मेड मी अ लिटिल कॉशियस, बिकॉज आई हैव बीन ट्रोल्ड सो मच. मतलब ऐसा होता है कि एक बार आपकी जो हज़ार हज़ार गालियाँ रहती हैं फ्रॉम every comment that I make on television to this, but I think you have to dissociate yourself and at the same time you have to say what you want to say. But ye to hai hi ki aajkal public sentiment zyada Twitter sentiment ka bada khayal rakhna padta hai, and I think it has both its pros and cons. I don't think people should just tweet what they want to tweet, and otherwise what will we be discussing? Okay. And that was Anjana Om Kashyap, and this is me, Anshikanta, signing off. This is, you know, so basically what Anjana is saying, that Bollywood and Twitter are pretty much the same. They just want a lot of masala, lot of gossip, and so we will keep dissecting the gossip. But page 3 to bahut log dekhte hain. Page 3, I know a lot of friends who are journalists, aur main page padhne se pehle wo page 3 dekh lete hain. तो आई थिंक इट्स बेसिकली अ हाँ, बट थोड़े सरकारी तो हो ही गए आजकल, मोदी से लेकर सारे ट्विटर पे ही बात करते हैं, तो जर्नलिस्ट को धीरे धीरे ऑब्सोलीट करने की पूरी कोशिश हो रही है. वो इंटरेस्टिंग है क्रॉस ऑल पार्टीज, बट द बेस्ट पार्ट इज दैट मिस्टर मोदी हैज लेड अ सिचुएशन इन दिस कंट्री जहाँ पे राहुल गांधी से लेकर सब अब ट्विटर पे तो पहुँच गए हैं. कम से कम एक वक्त पर मजाक उड़ता था कि मोदी जी से ट्विटर पे देखिए क्या लिखते हैं, अब वही सारे लोग ट्विटर पे आके अपनी बात लिख रहे हैं. बट आपके टाइमलाइन पे जो लिख दिया भैया वो तो नोट हो गया, आपके नाम से चढ़ गया रजिस्टर में, तो फिर कम से कम वहाँ पर ये हो जाता है कि अब आपके नाम पे चढ़ गया तो यू बेटर बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस. सो रवीना टंडन को इतना तो एहसास होगा ही कि हमने जो लिखा है अब वो माथे पर चस्पा हो चुका है. ऑलराइट, थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग.